तो हेलो दोस्तों, माटेल मैकेनिकल यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइस, हमारे चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को टच कर दो, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइस देखिए, ये है बजाज सिटी 100। तो गाइस देखिए, वीडियो शॉर्ट है लेकिन इम्पोर्टेड है। इस वीडियो में जो मैं दिखाने वाला हूँ आपको कोई नहीं दिखाएगा। अगर आपकी गाड़ी में पूरा जो इंजन का काम कराना है और आपको पता नहीं कि उसकी क्रैंक सही है ख़राब है तो पता कैसे करते हैं, तो गाइस देखिए इस वीडियो में आपको एंड तक बने रहना है। तो गाइस देखिए, उसके क्रैंक के बारे में आपको दिखाने वाला हूँ। उसकी क्रैंक सही है या ख़राब, उसका रिपावरिंग कराना है नहीं, इस वीडियो में आपको देखो पता चल जाएगा। तो देखिए, ये उसकी क्रैंक है बजाज सिटी 100 की, और आपको उसको सही या पता कैसे करें तो देखिए इस वीडियो की क्रैंक में आपको दिखाने वाला हूँ। तो कैसे पता करें तो इस वीडियो में गाइस देखिए, ये उसकी जो क्रैंक है आपको उसकी प्ले है लेफ़्ट और राइट प्ले ज़्यादा होनी नहीं चाहिए। देखिए, आप इस तरह चेक कर सकते हो। अगर लेफ़्ट और राइट ज़्यादा प्ले है तो आपको उसका काम ज़रूरी करवा देना चाहिए, क्योंकि उसमें साउंड आएगा, उसकी बेरिंग में भी साउंड आएगा। और खड़ी हुई क्रैंक कैसे पता करें गाइस देखिए, खड़ी हुई क्रैंक को इस तरह रखकर आपको अपने हाथ से फटका लगाना है। अगर इसमें टिक टिक जैसा साउंड आए तो आपको समझ लेना चाहिए कि उसका पूरा क्रैंक का रिपावरिंग कराना ज़रूरी है। क्योंकि अगर आपने ये रिपावरिंग उसमें काम नहीं किया, उसकी बेरिंग या उसकी क्रैंक का पूरा काम नहीं किया, तो आपने जो इंजन बनवाया है उसमें पूरा आपको अच्छे से रिजल्ट नहीं मिल पाएगा और आपके इंजन में साउंड आएगा।